हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ गाइस। तो आज हम फिर से आप लोगों के लिए एक कुकिंग चैलेंज का वीडियो लेके आए हैं और ये वीडियो आप लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो तो मुझे तो बनाना ही है। और भी बहुत सारा कमेंट आया है तो रिक्वेस्ट आया है तो उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा बट बनाएंगे एक एक करके। ओके, तो चलिए कितना कफ़िंग होता है देखते हैं। कफ़िंग तो होता है यार, मेरा तो वैसे भी सर्दी का मौसम गया है पर अभी मेरा जो सर्दी है ना वो अभी तक गायब भी नहीं हो रहा है ही मेरे में। तो चलिए। ये था फेक कॉफिंग। और ये सच में रियल वाला कॉफिंग है। ऐसे तो बहुत लोग बोलते हैं ना कि ये कफिंग भी आप लोग बोलते हो कि ये नकली वाला है, पर ये ये सच में रियल वाला है। ये जो है ये नकली वाला है, तो आप लोगों को फर्क समझना होगा, ठीक है? ऐसे आप लोग मत बोलिए कि ये फेक था। फेक नहीं है। हम जितना हो सके आप लोगों का मतलब मनोरंजन करने की कोशिश करते हैं।